नमस्कार दोस्तों, एडवांस लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे कि ये जो आवाज़ आ रही है इसके अंदर, ये क्यों आ रही है। तो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, ये देखो अंदर आपको आइस दिख रही है। इसके अंदर आइस नज़र आ रही होगी आपको। ये देखिए वाइट सी। ये क्या करता है दोस्तों, इसमें पंखा लगता है। जब ये आइस चलते चलते जब जमा होती रहती है और ये पंखे के पास आ जाती है, तो ये पंखा उसे टकराना शुरू करता है, तभी आवाज़ शुरू हो जाती है। दोस्तों, आपके अगर रेफ्रिजरेटर में ऐसी अगर आवाज़ आ रही है तो उसको कम से कम 2-3 घंटे के लिए बंद कर दीजिए। तो ये ऑटोमेटिक बर्फ़ पिघलेगी और आपका फ्रिज जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अभी इसमें आवाज़ आ रही है तो हम इसको बंद कर देंगे और ये इसकी आवाज़ ऑटोमेटिक गायब हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, हमने जो पंखा बंद किया था फ्रिज को, उसके बाद आवाज़ होनी बंद हो गई है। थोड़ी सी देर पहले देखेंगे कि अब इसमें आवाज़ आ रही थी, वो तो कम थी, स्टार्टिंग की थी थोड़ी बहुत, कि मतलब हाँ धीरे धीरे बढ़ने लग रही थी। लेकिन उसको पहले मैंने फ्रिज को बंद किया, अब कोई आवाज़ नहीं आ रही, सिर्फ फ्रिज के ऑन के अलावा। तो अगर आपके फ्रिज में भी ऐसी समस्या होती है तो उसको घंटे 2 घंटे के लिए 3 घंटे के लिए बंद कर दीजिए, और जब ऑन करेंगे जो वो बर्फ़ पिघल जाएगी सारी। इसमें अभी भी बर्फ़ है, लेकिन मैंने उस तरह से पंखे से दूर हो गया, मतलब वो बर्फ़ पिघलने के बाद। तो दोस्तों, ऐसी वीडियो देखते रहिए और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।